मेक्स सुपर स्पेशियालिटी हॉस्पिटल रजू करे सूरत गुजरात में मल्टी स्पेशियालिटी ओपीडी सेवाओं साथ प्रदेश माटे गुणवत्ता युक्त आरोग्य संभाळनी एक्सेस ने विस्तृत करवी नाणावटी मेक्स पेशंट आसिस्टंट सेंटर सूरत सूरत गुजरात 5 मे 2023 मुंबई नी प्रीमियम हेल्थकेर प्रोवाइडर नाणावटी मेक्स सुपर स्पेशियालिटी हॉस्पिटले आज गुजरात सूरत में मल्टी स्पेशियालिटी ओपीडी सेवा नाणावटी मेक्स पेशंट आसिस्टंट सेंटर नो उद्घाटन कर्यो सूरत ना नानपुरा मा एसएनएस एक्सिस बिल्डिंग मा स्थित दर्दी सहायता केंद्र हॉस्पिटल ना 20 થી વધુ ડોક્ટર ને હોસ્ટ કરે છે જેમાં ઓન્કો સાયન્સ લિવર સ્વાદુપિંડ અને આંતરડાના રોગ અને ટ્રાન્સપ્લાન્ટ ન્યુરો સાયન્સ રેનલ સાયન્સ અને ટ્રાન્સપ્લાન્ટ કાર્ડિયાટ સાયન્સ જેવી વિવિધ વિશેષતાઓ આવરી લેવામાં આવે છે ઓર્થોપેડિક અને જોઈન્ટ રિપ્લેસમેન્ટ આ પહેલ સુરત સ્પેશિયાલિટી ક્લિનિકલ સેવાઓને ઘરની નજીક લાવે છે દર્દીઓને નિષ્ણાત અભિપ્રાય અને માર્ગદર્શન માટે મોટા મેટ્રોપોલિટન શહેરોમાં મુસાફરી કરવાની જરૂરિયાતને દૂર કરે છે દર્દીઓ હવે તેમના સ્વાસ્થ્ય સંબંધી પરામર્શ અને નિયમિત ફોલોઅપ્સ માટે નિયમિત અપોઇન્ટમેન્ટ બુક કરી શકે છે ગુજરાતમાં ઓર્ગન ડોનેશન ક્ષેત્રે અગ્રણીય વ્યક્તિ નિલેશ માંડેલાવાલા નાણાવટી મેક્સ સુપર સ્પેશિયાલિટી હોસ્પિટલ અને મેક્સ હેલ્થ કેરના વરિષ્ઠ મેનેજમેન્ટ ક્લિનિકલ પ્રતિનિધિઓ સાથે ગેસ્ટ ઓફ ઓનર તરીકે આ કાર્યક્રમમાં હાજરી આપી હતી આ વર્ષની શરૂઆતમાં નાણાવટી મેક્સ સુપર સ્પેશિયાલિટી હોસ્પિટલની લિવર ટ્રાન્સપ્લાન્ટ ટીમે એક જટિલ લિવર ટ્રાન્સપ્લાન્ટ કર્યું હતું સુરતના 34 વર્ષીય નિવાસી હર્ષલ રાણાને જીવનની નવી તક મળી હતી કેન્દ્રનો ઉદ્દેશ્ય દુર્લભ આનુવંશિક વિકૃતિઓ ધરાવતા દર્દીઓના જીવનમાં સમાન રીતે નોંધપાત્ર પ્રભાવ પાડવાનો છે વિલંબિત નિદાન અને શ્રેષ્ઠ સારવાર વચ્ચેના અંતરને દૂર કરવા માટે પણ પ્રયત્ન કરે છે દીર્ઘકાલીન રોગના ભારણામાં ઘટાડો કરે છે સુરત જેવા બિન મહાનગરોમાં અંતિમ તબક્કાના અવયવોની નિષ્ફળતા આ વર્ષની શરૂઆતમાં નાણાવટી મેક્સ સુપર સ્પેશિયાલિટી હોસ્પિટલની લિવર ટ્રાન્સપ્લાન્ટ ટીમે એક જટિલ લિવર ટ્રાન્સપ્લાન્ટ કર્યું છે મેક્સ હેલ્થકેરના ચેરમેન અને મેનેજિંગ ડિરેક્ટર અભય સોયના જણાવ્યા અનુસાર અમને અહીં સુરત આવીને આનંદ થાય છે આ પગલું દેશના તમામ મેટ્રો અને અન્ય શહેરોના લોકોને સમાન વિશ્વકક્ષાની આરોગ્ય સંભાળ લેવાની પ્રતિબદ્ધતા સાથે સુસંગત કરે છે અમારી આઉટ પેશન્ટ ફેસિલિટી નિયમિતપણે નાણાવટી મેક્સ હોસ્પિટલના વરિષ્ઠ ચિકિત્સકોને હોસ્ટ કરશે આશા રાખીએ છીએ કે આ મેક્સ પેશન્ટ આસિસ્ટન્ટ સેન્ટર પ્રોગ્રામ સુરતમાં મજબૂત હેલ્થકેર ઇકોસિસ્ટમના વિકાસ અને વિકાસને ઉપપ્રેરિત કરવામાં મદદ કરશે સુરતમાં નાણાવટી મેક્સ પેશન્ટ આસિસ્ટન્ટ સેન્ટરની શરૂઆત પ્રદેશમાં ગુણવત્તાયુક્ત આરોગ્ય સંભાળ સેવાના વિસ્તારમાં એક મુખ્ય સીમાચિહ્નરૂપ છે કેન્દ્રની મલ્ટી સ્પેશિયાલિટી ઓપીડી સેવાઓ સુરત અને આસપાસના વિસ્તારમાં આરોગ્ય સંભાળના ધોરણો नमस्कार मैं डॉक्टर दीपक पाटकर आई एम डायरेक्टर ऑफ मेडिकल सर्विसेज एंड हेड ऑफ इमेजिंग एट नाणावटी मैक्स सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हम यहाँ ओपीडी इसके लिए चालू किया है कि जो सूरत के काफ़ी पेशेंट हमको बॉम्बे में मिलते हैं उनका लेंथ ऑफ स्टे कम करे या जो सर्विस यहाँ अवेलेबल नहीं है कॉर्डनरी केयर सर्विस हम जो बोलते हैं जहाँ एडवांस कैंसर ट्रीटमेंट है एडवांस ऑर्गन ट्रांसप्लांट ट्रीटमेंट है ऑर्थोपेडिक स्पाइन किडनी ट्रीटमेंट है वो हम यहाँ प्रोवाइड करने वाले हैं ओपीडी बेसिस पे और जो ट्रीटमेंट यहाँ नहीं मिल सकते उसके लिए पेशेंट वहाँ पे ऑपरेट होने के लिए आएंगे कितने बेड के हॉस्पिटल ये हॉस्पिटल है अभी हमारा हॉस्पिटल का बेड संख्या है 368 बेड्स अक्टूबर 2024 में हम 350 बेड ऐड कर रहे हैं और उसके बाद में 2 साल के बाद और 350 बेड ऐड करेंगे तो टोटल स्ट्रेंथ हमारी 905 बेड होगी 3.5 साल के बाद और वहाँ पे हम सेंटर ऑफ एक्सेलेंस क्रिएट कर रहे हैं 7-8 स्पेशलिटी में ऑन्कोलॉजी ऑन्को सर्जरी ऑर्गन ट्रांसप्लांट बोन मैरो ट्रांसप्लांट किडनीज जो ट्रीटमेंट छोटे छोटे हॉस्पिटल में नहीं होती है वो वहाँ करेंगे विद बेस्ट डॉक्टर्स एंड बेस्ट टेक्नोलॉजी ओके मैं डॉक्टर हेमंत टोणगांवकर मैं नाणावटी मैक्स इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर केयर में सर्जिकल ऑन्कोलॉजी का हेड हूँ और यूरोलॉजी और गायनेकोलॉजी के कैंसर देखता हूँ और हमारे जो नाणावटी मैक्स कैंसर इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर केयर जो है उसकी स्पेशलिटी यही है कि हम 12 लोग जो बहुत सीनियर हैं एक्सपीरियंस्ड हैं जिनको कम से कम 20 साल का एक्सपीरियंस हुआ ऐसे लोगों ने एक साथ में आके किया है और उसकी स्पेशलिटी यह है कि हम जो है एक ही कैंसर को ट्रीट करते हैं एक ही कैंसर के संस्था को ट्रीट करते हैं जैसे मैं सिर्फ यूरोलॉजी और गायनी देखता हूँ
डॉक्टर नागराजन जो है वो हिपेटोबिलियरी और इंटेस्टाइनल गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल देखते हैं, और कोई ब्रेस्ट कैंसर देखता है, और कोई ऑर्थोपेडिक जो बोन के कैंसर है वो देखता है। ये करने से क्या होता है कि पेशेंट को सबसे ज़्यादा एडवांस जो ट्रीटमेंट है उस एरिया में वो मिल जाती है। दूसरा यह है कि अभी कई कैंसर्स में आप देखेंगे तो सिर्फ सर्जरी नहीं होती, उसमें सर्जरी, रेडिएशन, कीमोथेरेपी तीनों का कंबाइंड रोल होता है, इसको मल्टीडिसिप्लिनरी ट्रीटमेंट बोलते हैं। और ये उससे कई बार रिजल्ट्स भी बढ़ते हैं और आप ऑर्गन और फंक्शन भी प्रिजर्व कर सकते हैं। तो ये करने के लिए भी हमारे पास जो एक्सपर्ट्स हैं, जो टीम है, वो बहुत ही अच्छी है। तीसरी चीज़ ये है कि आउटरीच यहाँ पे क्यों, कि सूरत जैसे डॉक्टर पाटकर ने बताया कि यहाँ से कई पेशेंट्स आते हैं, तो आपको मालूम है कि कैंसर की ट्रीटमेंट पहली बार डिसाइड नहीं होती, हम कुछ इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, कुछ बायोप्सी होती है, सीटी स्कैन होता है, एमआरआई होता है, तो ये सब के लिए उनको बम्बई में रुकने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ के अगर देखें तो वो सब करके अगर कुछ एडवांस ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो फिर हम उनको बोलेंगे कि आप आइए, हम करेंगे। अगर जो कुछ यहाँ हो सकता है उसमें करने का कोई सवाल ही नहीं है, यहाँ पे भी कर हो सकता है। तो ये सब चीज़ें जो है, और आपको इंडिया में कोई भी हॉस्पिटल में डेफिनेटली बोल सकता हूँ जहाँ पे इस टाइप का एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस एक साथ अवेलेबल है, इतना ये हमारे। और एक लास्ट बात बताना चाहता हूँ कि कई बार लोग बोलते हैं कि आप ये चीज़ क्यों करते हैं, उसमें डाउट होता है, सेकंड ओपिनियंस होते हैं, थर्ड ओपिनियंस होते हैं। हमारे हम हर चीज़ जो करते हैं जिसका आपको एविडेंस बेस्ड रीज़न दिया जाता है, ये मैं क्यों कर रहा हूँ, ये डॉक्यूमेंट किया जाता है, जिसको एविडेंस बेस्ड मेडिसिन बोलते हैं। और हम लोग बहुत ही पहले से इतने पर्टिकुलर हैं कि कोई भी हमको कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि आपने ये क्यों किया, हम आपको बता सकते हैं बेस्ट अवेलेबल एविडेंस जो बोलते हैं उसके ऊपर। परिणामों में सुधारो करवा माटे योगदान आपीने विशेष तबीबी संभाळने पहोंच वधारशे, निवारक पगला अने वहेली तपास अंगे जागृति वधारशे। ब्यूरो रिपोर्ट, S9 न्यूज, सूरत।